अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू बाय कंसर्न मेडिकल में हम आप लोग एक बार फिर से खुशामदीद कहते हैं। फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूँ हैरियत से होंगे। बहुत सारे वीडियोस मैंने जो है इस पर बनाए भी है, पहले मेरे वीडियोस में हैं जो मुख्तलिफ ब्रांड्स पर मैंने बनाई है, लेकिन ये वीडियो उसे मुख्तलिफ है। ये भी उसी तरह है, लेकिन ये एक अलग किस्म के टेबलेट्स हैं जिसका नाम है कपनेल डी टेबलेट्स हैं। फ्रेंड्स, ये असल में इस्तेमाल की जाती है कांसी के लिए, इसका इस्तेमाल किया जाता है, और नज़ल के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है, ज़ुकाम के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। फ्रेंड, ये कपनेल डी के नाम से आते हैं और ये शाज़ो कंपनी इसको तैयार करके मार्केटों में इसको जो है सप्लाई करते हैं। फ्रेंड, ये लाहौर की कंपनी है शाज़ो, इसको ये तैयार करती हैं और मार्केट में इसको सप्लाई करता है। फ्रेंड, इसमें ये कम्बिनेशन शामिल है सीडोफेराडीन इसमें शामिल हैं, क्लोरोपेनरामीन इसमें शामिल हैं, और डेक्स्ट्रोमेथार्पिन इसमें शामिल की गई हैं। फ्रेंड्स, ये आप लोग नज़ला के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं, ज़ुकाम के लिए इसका इस्तेमाल कर सकते हैं, और गले की ख़ारिश के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। नज़ला ज़ुकाम के लिए, नाक बंद होने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। फ्लू के लिए एक बेहतरीन किस्म के टेबलेट्स हैं। खुश्क खांसी के लिए, गले में ख़ारिश हो, नज़ला हो, ज़ुकाम हो, नाक बंद हो, बहुत ही बेहतरीन किस्म के टेबलेट्स हैं। नो साइड इफ़ेक्ट, इसके साइड इफ़ेक्ट नहीं है, लेकिन इसका इस्तेमाल ये है कि बड़ों के लिए 1 या 2 गोलियाँ दिन में 3 बार इस्तेमाल कराएं, और बच्चों के लिए 6 से 12 साल जो है 1 गोली दिन में 3 बार इस्तेमाल करें, और 12 साल से जो बड़े हैं उसके लिए 1 गोली या 2 गोली का दिन में 3 मरतबा इस्तेमाल कराएं, और 6 से 12 साल तक जो है 1 गोली दिन में 3 मरतबा या हाफ गोली, आधी गोली दिन में 3 मरतबा इस्तेमाल कराएं। फ्रेंड, बहुत ही बेहतरीन किस्म के टेबलेट्स हैं। अपने लिए इसको इस्तेमाल करके अपने लिए जो है और मेडिसिन से आप लोग बच सकते हैं, क्योंकि और भी बहुत सारे ब्रांड्स पर मैंने वीडियो बनाए, जिस तरह इरानिक आते हैं, कोल्ड्रेक्स आते हैं, और बहुत सारे ऐसे ब्रांड्स हैं जो नज़ल ज़ुकाम के लिए इस्तेमाल किया जाता है। जैसे पेनाडाल CF है, लेकिन ये बहुत ही ज़्यादा बेस्ट है, क्योंकि ये एक इस तरह पैक में ही आते हैं, लेकिन इसके अंदर 100 टेबलेट्स होते हैं, और एक की कीमत जो है वो 20 रुपीज़ मार्केट में इसके प्राइस हैं, 20 रुपये इसकी मार्केट में प्राइस है। तो बहुत सस्ता है ये, कम कीमत पर दस्तियाब हैं, और काम भी बहुत ही अच्छा करता है। तो कप के लिए भी ये आप लोग यूज़ कर सकते हैं, ड्राई कप के लिए, तो खुश्क खांसी के लिए आप लोग इसको यूज़ कर सकते हैं। फ्रेंड, ये आप लोग को हर मेडिकल स्टोर, फार्मेसी, केमिस्ट से बिल्कुल आसानी से मिल जाएगा। आप लोग इसको अपने लिए जो है वो ऑनलाइन भी अपने लिए डिलीवर कर सकते हैं। जो लोग इसको इस्तेमाल ना करें, जो लोग इसका इसी कॉम्बिनेशन से एलर्जिक हों, जिस तरह डेक्स्ट्रोमेथार्पिन से या सीडोपेराडीन से एलर्जिक हो, इनमें इस्तेमाल ना करें। फ्रेंड, एक बात का ज़रूर ख्याल रखें कि सीडोपेराडीन डायबिटीज़ जो है, शुगर, इनमें ये मना है। आप लोग इसको डायबिटीज़, शुगर में इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं। तो हमारे लाइक करें, हमें कमेंट ज़रूर किया करें, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो फ्रेंड्स, हमें इजाज़त दीजिए फ्रेंड्स, अल्लाह हाफिज़।